मल्टी स्ट्राडा है 950, इसमें दो वेरिएंट आते हैं 1250 और 950। ये 950 वाला वेरिएंट है, ये 2018 वाला मॉडल है, सेकंड ओनर है, MH रजिस्टर है, पुणे में बाइक अवेलेबल है, सिर्फ 16,000 किलोमीटर चली है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ 9,25,000 के अंदर मिल जाएगा ये बाइक। और भी डिटेल्स चाहिए डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर डाल दूँगा, आप कॉल करिए और विज़िट करिए। थैंक यू। और बाइक कैसे लगी कमेंट करके भी बताना।